वालेकुम, ये है महबूबी वर्ल्ड चैनल। आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं अपने चैनल पर। तो देखो मेरे परिंदे प्यारे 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 बजीज। यहाँ भी बैठे बहुत खुश बैठे हैं। आज तो मौसम थोड़ा सा ठीक है, क्योंकि गर्मियों में ये बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। गर्मी के अलावा तो ये खुश ही रहते हैं तकरीबन। अभी यहाँ पर इनको खुराक डाली है और बहुत खुश बैठे हैं। तो देखें अपने अपने घरों में, क्योंकि गर्मी से ज़्यादा परेशान होते हैं। तो गर्मी ना हो तो फिर तो ये बहुत खुश रहते हैं। अभी आप यहाँ देखें तो ये यहाँ पर एक बच्चा बाहर आया वो छोटा सा, वो दिमाग ये तो खुराक देने के लिए। ये छोटा बच्चा है, ये देखते हैं कितने हैं भला। येलो येलो दोस्तों, हम हर रोज़ आपको एक इनकी नई लेटेस्ट वीडियो देते हैं, ताकि आप लोगों को जो है ना ये खूबसूरत परिंदे जो है ना ये दिखाई देते रहें, आप इनमें दिलचस्पी लेते रहें और इनको देखें। और ये बहुत खुश हैं और इंसान को जो है ना वो परेशान नहीं होने देते और हर वसा ये खुश रखते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो तक इजाज़त दें। ओके, अल्लाह हाफिज़।